अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब दोस्तों का? ठीक ठाक है। बिग बर्ड लवर्स में जनाब हर संडे को यहाँ पे माशाल्लाह बड़ी महफिल लगती है, बड़े बड़े सीनियर लोग आते हैं। आज भी बड़े सीनियर लोग आए हुए थे, बहुत अच्छी डिस्कशन हो रही थी। मैंने कहा क्यों ना आप दोस्तों को भी इस डिस्कशन में शामिल किया जाए। तो आज के जो हमारे पहले गेस्ट हैं सलमान भाई हैं, माशाल्लाह बहुत पुराने फैंसियर हैं। और शीमा साहब को तो आप जानते ही हैं जनाब, माशाल्लाह बहुत पुराने फैंसियर हैं। अभी बात हो रही थी कि जब मैं पैदा भी नहीं हुआ था ना, तो तब से ये शौक़ कर रहे हैं माशाल्लाह। और बाबा वसीम साहब, इनके साथ तो मेरा दिल करता है अलग से वीडियो बनाऊँ, माशाल्लाह बहुत फेमस हो गए यूट्यूब पे। और हमारे साथ अब्दुल हकीम भाई जनाब, बड़ी अच्छी डिस्कशन चल रही थी। तो शीमा साहब, सबसे पहला सवाल जो है वो मैं आपसे करूँगा। अभी जो हमारी डिस्कशन चल रही थी कि अब 2025 स्टार्ट हो गया है, बहुत से लोग इस हॉबी से भाग गए हैं और बहुत से लोग जो है अभी दोबारा से इन हो रहे हैं। तो आप क्या कहते हैं इस बारे में कि अभी आने वाला वक्त आप नए लोगों के लिए कैसा देख रहे हैं? जिब्रान भाई, आने वाला वक्त बहुत अच्छा है। उसकी वजह है कि जब एक चीज़ बड़ी हाइट पे जाती है तो डेफिनेटली नीचे आती है। तो जो नीचे आने वाला टाइम है वो इस वक्त हो चुका हुआ है, ठीक है। अब इसने ऊपर फिर दोबारा नेक्स्ट इंशाल्लाह ऊपर जाना है। और 2025 अगर आपका अच्छा होप है, एक अच्छी आपको उस पर है ईमान है कि अल्लाह ताला ने किसी भी चीज़ को ना, ऐसा नहीं है कि उसने फना ही होना है। दोबारा दुनिया भी कई बार फना होकर दोबारा बनी है, तो इंशाल्लाह बेहतरी होगी इंशाल्लाह। अच्छा जी, मतलब मैं जैसे अभी जो हमने देखा 2024 में ये हुआ कि मतलब तकरीबन सब परिंदों के रेट ही नीचे गिरे। मैं नहीं समझता कि अभी अगर हालात बेहतर होते हैं तो सभी परिंदों के रेट ऊपर जाएंगे। मैं ऐसा नहीं समझता। आप इस बारे में क्या कहते हैं कि सभी के वास्ते रेट्स ऊपर जाएंगे या चंद उनमें से कुछ लकी परिंदे जो हैं उन चंद में से कुछ का रेट ऊपर बेहतर होंगे कि सभी के ऊपर होंगे? देखें, जो तो बर्ड इस वक्त फ्लॉप हुए हैं, जिनमें चंद स्पीशीज वो हैं नुमाया हैं, जी, लव बर्ड है, डव है, ये तो दोबारा अभी फ़िलहाल इनका कुछ नज़र नहीं आ रहा। क्योंकि लोग डर गए इनसे ना, डर गए। और ये जो डर है ना, ये बेसिक यही तो आपके उसका तबाही का बाइस है। जी, लोग खरीदना ही बंद कर देते हैं। हाँ, अगर ये डर पहले खौफ इसको कंट्रोल किया जाता और लोग होल्ड करते, थोड़ा सा हिम्मत करते। लेकिन वो भी है कि देखे, बहुत सारे लोग ऐसे थे, नए थे, जिन्होंने बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से लगाया। तो जब यहाँ पे वो खप डल गई कि जी मर गए, लुटे गए, डाउन हो गया, तो वो लोग घबरा गए। वो इन्वेस्टर बेसिकली घबराए। फैंसियर जो अच्छा फैंसियर, देखिए पता क्या, फैंसियर के साथ साथ तो इन्वेस्टर भी है सारे। हम लोग भी देखिए, हम लोग भी पैसा लगाते हैं। तो अगर देखा जाए तो सारे ही इन्वेस्टर भी हैं। शौक पहले है, लेकिन कुछ लोगों को शौक नहीं था, वो सिर्फ इन्वेस्टमेंट की नीयत से है। अच्छा, पता क्या, वो लोग भी कुछ तो कुछ शौक रखते हैं तो आए हैं, लेकिन आम आदमी नहीं आया। आम आदमी ने अपना किसी ना किसी और जगह इन्वेस्ट किया पैसा। ये जिन लोगों को इन चीज़ों का शौक था ना, वो ही इसमें इन हुआ है। सही कि मेरे शौक भी हो जाएगा, पैसे भी डबल हो जाएंगे। फिर कुछ चीज़ें ऐसी थी जो नुमाया लोगों ने वीडियो ज़रा देखी तो वो असर हुआ। लेकिन मेरा जहाँ तक ख्याल है ना कि ये वाले बर्ड नहीं उठते। बाकी जो पहले रूटीन से चल रहे हैं वो इंशाल्लाह बेहतरी में आ जाएंगे। सलमान भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका आने के लिए जनाब। माशाल्लाह आपका बहुत पुराना एक्सपीरियंस है, बहुत पुराने फैंसियर हैं आप। और मज़े की बात ये है कि सलमान भाई इस वक्त ज़बरदस्त किस्म की परचेजिंग कर रहे हैं। वो उसकी जनाब क्या ऐसी ख़ास बात है कि लोग भाग रहे हैं और आप जनाब दर मुख्तलिफ स्पीशीज़ को इकट्ठा कर रहे हैं, वो उसके बारे में बताइएगा क्यों? कि अब आप कह रहे हैं कि जो बर्ड इकट्ठे कर रहे हैं, हमेशा जो परचेजिंग का टाइम होता है ना, वो यही होता है जो इस वक्त है। इस टाइम पे अगर ज़ाहिर है चीज़ का एक अरूज है और वो चीज़ अपने एक लेवल पे जा रही है, तो उस वक्त अच्छा बर्ड कोई भी बंदा नहीं देगा आपको। हमेशा वो अपना जो सबसे डर्टी बर्ड ऑफ द शेड होगा ना, वो आपको प्रेजेंट करेगा सेल के लिए। बिल्कुल ऐसे, ये पॉइंट तो है। इस वक्त ये सबसे बेस्ट टाइम है कि आप अपने शेड को, अपने बर्ड्स को मैनेज कर सकते हैं और प्रॉपरली अरेंज कर सकते हैं। जो बर्ड आपको पसंद है वो बर्ड आप परचेज़ कर सकते हैं। लव बर्ड में अगर आपको कोई चीज़ पसंद है और आपको बहुत, और बेसिकली जब तक हम इस चीज़ से बाहर नहीं निकलेंगे ना कि हमें चीज़ बिक रही है कि नहीं बिक रही, आप बिकने को साइड पर करें। आप देखिए आपको पसंद क्या है। और इस वक्त तो आप जो है ना, वो क्रीम जो लोगों की संभाली हुई क्रीम को आप सस्ते दामों खरीद सकते हैं। एग्जैक्टली सस्ते दामों खरीद सकते हैं। इस वक्त आप जो सबसे अच्छी क्वालिटी, टॉप ऑफ द लाइन जिसको कहते हैं आप, बर्ड की ब्रीड में जो अगर लैंग्वेज में जो कहते हैं, जो ब्रीड चल रही है इस वक्त, वो आप परचेज़ कर सकते हैं। और अच्छे और सस्ते और टके टोकरी के भाव में परचेज़ हो रही हैं आइटम। मतलब जिस तरह डव की बात हो रही थी अभी आप डव के ऊपर अच्छे बर्ड्स वॉश्ड पाइड में पीस परचेज़ कर सकते हैं और हर वैरायटी के परचेज़ कर सकते हैं।
और अच्छे और खूबसूरत बर्ड इकट्ठे कर सकते हैं, ना कि आप उस टाइम पर परचेज करें जब ये रेट ऊपर चढ़े। ऊपर चढ़े, जब ऊपर चढ़ पाकिस्तान में यही होता है ज्यादातर, भेड़ चाल है ना कि एक चीज की रेट ऊपर जा रहा है तो आप उस चीज के कोई नहीं खरीदेगा, रेट चढ़ जाएगा सभी, फिर हर बंदा उसको खरीदेगा वहीं पे। इसलिए सबसे पहले तो आपको क्लियर करना पड़ेगा ना कि आपको शौक किस चीज का है। शौक किस चीज का? पहले तो अपने अंदर आप शौक पैदा करें कि आपको शौक है किस चीज का। आप खाली बर्ड का शौक है जी, परिंदा है, लेकिन आपको कौन सा परिंदा पसंद है। हाँ। फिर आप उसके अंदर क्वालिटी वाले बर्ड परचेस करें जिनकी मार्किंग अच्छी है, ब्रीडिंग अच्छे हैं, जिनके बर्ड या उनके पेरेंट्स अच्छे हैं। आप बर्ड वो परचेज करें जिनके पेरेंट्स अच्छे बच्चे पाल रहे हैं, अपनी एवरेज अच्छी है। अब ये टाइम है कि इस टाइम पे आप परचेज कर सकते हैं। 2025 में अब जो आने वाला वक्त है उसमें आप क्या देख रहे हैं कि हालात में थोड़ा टाइम लगेगा बेहतरी आने में, या इंशाल्लाह इस साल हालात कुछ बेहतर देख रहे हैं आप? राणा साहब एक्सपीरियंस है ना, एक्सपीरियंस राणा साहब एक्सपीरियंस तो बिल्कुल है, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, मायूसी गुनाह है। नहीं ठीक है, लेकिन अल्लाह ताला ने हमेशा कहा है कि आप अच्छी चीज़ से उम्मीद रखें, मेरे से आप अच्छी चीज़ की उम्मीद रखें। आप उम्मीद करें, आप अच्छे अपने जो है मामलात रखें, बर्ड्स अच्छे परचेज़ करें। इंशाल्लाह ताला जब आप अच्छा करेंगे तो हर चीज़ आपके साथ भी अच्छी होगी। सही। ना कि आप ये करें कि आपके पास कोई बर्ड, सबसे बड़ी बात पता क्या है, मैं अक्सर फैंसीज को देखता हूँ, अगर कोई बर्ड उसके पास लेने आया ना तो वो कहता नहीं मैं ये नहीं बेच रहा। हाँ, ऐसे ही करता है, मैं नहीं बेच। वो उसको जफी डालकर ना बैठ जाता है, ये टाइम गलत है। आपके पास अगर कोई बर्ड लेने आया ना तो बिजनेस का तो सबसे पहला असूल, अगर आप बिजनेसमैन हैं, अगर आप फैंसी है ना तो अलग बात है, अगर आपने बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई बर्ड रखा हुआ है ना तो सबसे पहले अगर कोई चीज़ लेने आया ना दे दो। ये नहीं कहना कि नहीं भाई ये नहीं देना, ये नहीं, वो फॉर सेल है, वो वाला नहीं मैं दूंगा, वो मेरा पुराना ब्रीडर है। हाँ, आप सेल करो। आपने बर्ड रखा ही बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से है तो आप उसको क्यों नहीं सेल। हाँ, अगर अपने शौक से रखे हुए हैं तो फिर अलग बात है। जब एक चीज़ आपने रिफॉर्म खोला हुआ आपकी ब्रीडिंग के लिए और आपने उसे बेचना ही है तो फिर क्या बात है, मैंने इस साल 2 बच्चे बेचने, मैंने इस साल 5 बच्चे बेचने हैं। ये होल्डिंग आप बेचो। पावर क्या होती है, ये लोग जो होल्डिंग पावर पे बात है? देखिए, होल्डिंग पावर एक अलग चीज़ है, एक होल्डिंग कैपेसिटी एक अलग चीज़ है। होल्डिंग पावर ये है कि जी मेरे पास पैसे हैं, मैं इनका दाना पानी पूरा कर सकता हूँ। गरीब आदमी को भी होल्डिंग पावर पे लगा दिया। हाँ जी, होल्डिंग पावर कोई ऐसी चीज़ नहीं है। देखें जी, गरीब आदमी तो बेचारा इसी होल्डिंग पावर की वजह से मारा गया। कि आप वेट करें। हाँ जी, देखें लव बर्ड अगर ये उस वक्त बेच देते बेचारे जब 5-7 हज़ार का ही फ़र्क पड़ा था अभी, तो मेरा ख्याल था ये बच जाते। सही। और अच्छा खासा बर्ड एक्सपोर्ट हो जाता। एक्सपोर्टर्स को जब पता चल गया कि भाई ये तो डर का कारोबार है ना, डर का कारोबार है, उन्होंने देखा कि इनको हमने डराया है, ये 10,000 रुपये पे सेल करना शुरू हो गए हैं, ये 20 पे भी आ गए, वो 2,000 रुपये पे रहे। ये बात हुई है। जब 20,000 का था तब भी एक्सपोर्ट हो रहा था, जब 10,000 का था तब भी एक्सपोर्ट हो रहा था, और जब 2,000 का हुआ अभी भी धड़ाधड़ एक्सपोर्ट हो रहा है। एक्सपोर्ट तो किसी टाइम पे रुकी नहीं रुकी, जाते रही है। शिवा साहब, आप क्या कहते हैं होल्डिंग पावर को लेके? मतलब लोगों को भी क्या, अभी भी लोग बैठे हुए हैं इस उम्मीद में कि हमारे बर्ड के रेट बेहतर होंगे तो भी हम बेचेंगे, हमने नहीं सस्ता हमने नहीं बेचना। क्या उनको क्या मशवरा देंगे? कौन से बर्ड? मतलब जो भी लोगों ने, जो परिंदों के रेट गिर गए तो कुछ लोगों ने कहा कि यार अभी इसका रेट बेहतर होगा तो बेचना। तो अभी भी लोगों ने इकट्ठा किया हुआ बैठे हुए हैं कि यार रेट जब बेहतर होंगे तो बेचेंगे। क्या उनको बेचना अभी बेच देना चाहिए या उनको इंतजार करना चाहिए? असल होल्डिंग पावर को कैसा समझ? असल में ना, मैंने आपको पहले भी कहा, जो खौफ की फिजा है ना जो कायम हो गई है, उसकी वजह से जो जिन बर्ड जो आ गए ना उस टेरिटरी में, उस राउंड में आ गए, उनको फिलहाल वाइंड अप ही कर देना चाहिए मेरे हिसाब से, मेरे एतबार से बेहतर ही है। वाइंड अप करना बेहतर है, क्योंकि देखें अब वो जो लोगों के दिलों में आ गया है ना, खासकर जो नए फैंसियर थे, नए बिजनेसमैन थे, वो डर गए हैं। खौफ बहुत सारा बंदा आया इसमें ये समझ लें कि इतनी तादाद में लोग आए हैं। अब वो जब निकलेंगे बाहर सेल के लिए निकलेंगे तो पक्की बात है कि मार्केट में एक बार परचेजिंग वो उस तरह से नहीं होगी, तो वो खौफ की फिजा थी, वो उसकी वजह से ही सारा हुआ है। मेरा ख्याल है कि अभी उन बर्ड्स को खासकर जो डाउन गए हैं उनको इस वक्त जो है ना, अब होल्डिंग का कोई चक्कर नहीं है। होल्डिंग उस वक्त थी जब रेट स्टार्ट डाउन हुए थे, फिर होल्ड कर लेते। लेकिन क्योंकि लोगों ने बड़ा पैसा, गाड़ियाँ कुछ दोस्तों ने बेची, कुछ लोगों ने घर सेल किए, पता नहीं कैसे कैसे पैसा इकट्ठा किया, और वो इस 2, 4 और 8 करने के चक्करों में हम लोगों ने, मैं खुद इसमें फंसा हूँ जी इसी में। मैंने भी लबड़ लगाया, मैं डब लगाई, तो कोई नहीं, ये बिजनेस का एक वो है, वो पार्ट ऑफ द बिजनेस है, इसको
ऐसे ही लेना चाहिए। जी, अस्सलाम वालेकुम वसीम भाई, कैसे हैं जनाब आप? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। जिब्रान भाई बहुत शुक्रिया आपका, आज खाना बड़ा मजे का था। जी जी, बहुत बड़ा बहुत एंजॉय किया आपकी कंपनी में, हमेशा एंजॉय करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हाँ जी। अच्छा वसीम भाई, अभी जो हमारा टॉपिक डिस्कस हो रहा है कि आने ये 2025 शुरू हो गया हुआ है, आप माशाल्लाह काफ़ी लोगों को मिलते हैं, आप देखते हैं, हर का देखते हैं, आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है? आने वाला वक्त जल्दी बेहतर होगा या इसमें टाइम लगेगा, और बेसिकली अभी क्या हो रहा है और क्या करना चाहिए? जिब्रान भाई, आने वाले वक्त का तो अल्लाह ही बेहतर जानता है जी, मगर जो हमने आपसे सीखा है उसकी रोशनी में मैं कुछ चीज़ें आपसे डिस्कस कर लेता हूँ। सबसे पहला पॉइंट, जैसे सलमान भाई ने बताया है कि ये टाइम है परचेजिंग का। उसमें क्या आपको पसंद है? मुझे जावा पसंद है, मुझे ग्रे जावा पसंद है, मुझे फ़ोन नहीं पसंद। हाँ। मैं इस वक्त ग्रे जावा ले लूँ। सही है। मुझे फ़ोन पसंद है, मुझे पेस्टल नहीं पसंद, उससे भी महंगा ना जी ये। मैं इस वक्त फ़ोन जावा खरीदूँ, मैं अपने 4, 6, 8, 10 जोड़े बनाऊँ, उनकी एक लाइन बनाऊँ, पता यार ये मैंने 10 जोड़े बनाए थे, इसमें से 3 बेहतरीन चल रहे हैं। जब दोबारा अपने 30,000, 25,000, 40,000 को टच करेगा तो मेरे वो 3 जोड़े काम आएंगे। अगर अभी मैं ये काम नहीं करूँगा तो फिर मैं फंस जाऊँगा दोबारा। जब ये 25,000 का होगा मैं खरीदूंगा, जब 40,000 का होगा मैं कहूँगा मेरे पास इतने पैसे बन जाएंगे, मगर वो ब्रीड ही नहीं करेंगे। सही है। जब उनका रेट वापस आएगा तब वो ब्रीड शुरू कर देंगे। सही है। ये टाइम है मैं अपनी लाइन सेट कर लूँ। मेरे पास चाहे 2 जोड़े हों। मैंने एक दिन बैठा हिसाब कर रहा था कि अगर आपके पास फ़ोन जावा के 2 जोड़े हों और जावा आपने खरीदा हो 5,000 रुपये का जोड़ा या 10,000 रुपये का जोड़ा, ये 40,000 रुपये जब चला जाएगा, जो आपके 2 जोड़े चल रहे हैं ना, वो आपको अमीर कर देंगे। अगर आप उस वक्त जाके 100 जोड़ा खरीदेंगे, जिब्रान भाई मेरा मानना ये है कि जब आप बर्ड खरीदते हैं तो 3 साल बाद आपका बर्ड ब्रीड करता है। सही, जिसको ब्रीडिंग कहते हैं, जिसको हम देखते हैं ना, जब आपके आके बॉक्स, फ़ोन जावा का बॉक्स खोला, 9 अंडे 9 बच्चे, 8 अंडे 8 बच्चे, 6 अंडे 6 बच्चे, 10 अंडे 10 बच्चे, तो क्या 1 साल में आपने बनाया? नहीं, टाइम लगता। आपकी 3-4 साल की मेहनत है। आपने उसमें कुछ जोड़े बेचे, कुछ और डाले, कुछ बेचे, कुछ और डाले। अगर हम ये नहीं करेंगे, अभी ये गोल्डन पीरियड है। लोग कहते हैं बुरा वक्त चल रहा है, मैं कहता हूँ जो असल फैंसर है उसके लिए ये गोल्डन वक्त चल रहा है। वसीम भाई, मैं अब आपसे भी वही सवाल करता हूँ। अभी बहुत से लोग मुझसे भी मशवरा करते हैं, खुद से भी सोच के बैठे हुए हैं कि बर्ड ना, वो बेसिकली अभी भी कुछ लोग अभी भी बर्ड नहीं बेच रहे। वो ये सोच रहे हैं या लोग उनको समझा रहे हैं कि यार ये अभी रेट ना थोड़े दिनों में बेहतर हो जाने हैं, अभी के बाद एकदम रेट ऊपर चढ़ना है, तो तुम ना बेचो। आप क्या मशवरा देते हैं जो बहुत से दोस्त जो अभी बर्ड को होल्ड करके बैठे हैं इस उम्मीद में कि रेट बहुत बेहतर हो जाएंगे, तो आप क्या कहते हैं कि रेट बेहतर होंगे, अच्छे हो जाएंगे, उनको होल्ड करना चाहिए कि निकाल देना चाहिए? शॉर्ट वर्ड में निकाल देना चाहिए। अगर आपके पास, हम लबर्ड से स्टार्ट, क्योंकि मैं लबर्ड का फैंसी हूँ। ठीक है, मैं भी लबर्ड, मेरा क्रश लबर्ड है। सही है। ठीक है, मेरे पास 40 जोड़े लगे हुए हैं। जी जी। उनमें से 4 जोड़े बहुत अच्छी ब्रीड करते हैं, मुझे वो नहीं बेचने चाहिए। मुझे वो 4 जोड़े रख के 36 जोड़े बेच देने चाहिए। मैं सैलरी पर्सन हूँ, मुझे पता है कि मैं 40 जोड़ों का दाना नहीं पूरा कर सकूंगा अगर ये नहीं भी अच्छे प्राइस में बिकते। 5 जोड़ों का कर लूँगा, मुझे 5 जोड़े की बजाय 6 रख लेने चाहिए। मैं रखने वो चाहिए जो बेहतरीन ब्रीड कर रहे हैं, उसमें कोई कैद नहीं है डनफेलो की, कोई कैद नहीं है येलो फेस की, कोई कैद नहीं है ब्राउन फेलो की, कोई कैद नहीं है। ग्रीन फिशर ही आपके पास अच्छी ब्रीड कर रहे हैं, वो 4 जोड़े रख लें। 4 जोड़े। जब दोबारा लबर्ड का टाइम आएगा, वो 4 जोड़े आपको दोबारा आपका एक अंपायर खड़ा कर देंगे, जिस तरह हम आपका अंपायर खड़ा हुआ देखते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। अगर वो नहीं होगा तो फिर आप कुछ भी नहीं कर सकते। जी ऐसे ही है। तो जनाब देखिए, आपने बड़े सीनियर्स लोगों की डिस्कशन सुनी, और मैं भी यही कहता हूँ कि अभी वक्त नहीं है कि आप जो है ना इंतज़ार करें कि बर्ड्स के, कोई भी बर्ड ले लें, आपके हालात बेहतर होंगे तो आप जो है ना वो अपना फ्लॉक तब निकालेंगे जब इसके रेट चढ़ जाएंगे। तो मेरा नहीं ख्याल कि अभी कुछ अरसे तक, अल्लाह करे हो जाए ऐसे, लेकिन कुछ अरसे तक नहीं होने वाला। ये बेस्ट टाइम है कि आप मल्टीपल स्पीशीज़ को डालें। मिसाल के तौर पर आपके 50 खाने अगर आपके पास हैं, 10 लबर्ड के कर लें, बाकी 40 खानों में 10-10 करके अलग अलग चीज़ें डालें। वक्त आपको खुद ही बताएगा, आप सोशल मीडिया पे एक्टिव रहे, आपको पता होगा कि यार अब किस जो है ना स्पीशीज़ का टाइम है कि मुझे इसको ब्रीड करवा के बढ़ाना चाहिए, ना कि जब वो उसका रेट ऊपर जाए लोग पागलों की तरह उसको खरीदने के लिए भागे और उन सफ में आप भी शामिल हो।
तो मज़ा नहीं आता। मज़ा तब आता है कि जब कम से कम भी 5 जोड़े उसके लगे हो जो उसके वो ब्रीड करवाने का टाइम आए। तो ये छोटी सी डिस्कशन थी। सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।